अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश उर्दू विद आमना दिल। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आइए आज हम लोग जानेंगे कि स्नोरिंग का क्या मतलब होता है। स्नोरिंग। इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें। स्नोरिंग वर्ड के स्पेलिंग है SNORING। स्नोरिंग। स्नोरिंग का मतलब होता है खराटे। खराटे आ रहे हैं या खराटी। इसकी जो एग्जाम्पल है वो ये है कि नींद में आते हुए किसी घूरने या तकलीफदा आवाज़ बनाने की कार्रवाई या हकीकत। मज़ीद तफसील आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें कि मज़ीद वीडियो आपको मिल रहे हैं।